अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम राना अदनान मुदस्सिर है, पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स। वीडियो का टाइटल आप लोगों ने पढ़ लिया, पहले काम देखिए। यानी बैरिया टाउन में हम लोग रियल एस्टेट का काम करते हैं और जो कंस्ट्रक्शन अपडेट्स हैं हमारा एक सिलसिला शुरू किया हमारी टीम ने। जितने भी प्रोजेक्ट्स यहाँ बैरिया टाउन में बन रहे हैं और जिस प्रोजेक्ट में खासकर आप लोगों की इन्वेस्टमेंट है, टीम पीपीएल ने उसमें बुकिंग करवाई थी या बुकिंग नहीं भी करवाई थी, इवन हम लोगों ने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स में सर्विसेज दी हुई हैं बुकिंग में और सेल परचेज में। और कोई भी ऐसा प्रोजेक्ट जिसमें आपकी, बिकॉज यू आर ओवर वैल्यूड कस्टमर, आप लोगों की किसी भी प्रोजेक्ट में अगर इन्वेस्टमेंट है, आप लोगों के कंसर्न्स हैं, आप लोग ये चाहते हैं कि दिस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट मस्ट बी रिकॉर्डेड, कि हम लोग उसको कैमरे की आंख से आपको दिखाएं। और आप लोगों को इंशाल्लाह हम लोग वहाँ जाएंगे, मेरी टीम में हम लोग वीडियोस रिकॉर्ड करेंगे, कंस्ट्रक्शन अपडेट देंगे, ताकि आप लोग अपने बिल्डर को टाइमली उसकी रिमेनिंग इंस्टॉलमेंट पे करके अपनी प्रॉपर्टी का कब्जा हासिल कर सकें। और फिर अगर आपके पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के ऊपर काम नहीं हो रहा, काम रुका हुआ है, तो ऑब्वियसली फिर मेरी सजेशंस क्या होती हैं कि आप लोगों को पैसे भी रोक लेने चाहिए, यानी आपको किस्तें फिर अदा नहीं करनी चाहिए। इस चीज से बालादर होकर बात कर रहा हूँ कि आपकी जो टर्म्स एंड कंडीशन क्या डिसाइड हुई थी एट द टाइम ऑफ बुकिंग, आप लोगों ने जो पीछे टर्म्स एंड कंडीशन या बाय लॉज वगैरह किसी भी बिल्डर के लिखे हुए तो उस पर साइन करके दिया होगा, इन चीज़ों का ख्याल रखिएगा। लेकिन फिर भी अपने बिल्डर के साथ, डेवलपर के साथ नेगोशिएट जरूर करें कि आप लोग अगर काम नहीं कर रहे तो आप हमसे एक साथ क्यों मांग रहे हैं। तो ये वाली सारी चीज़ें यहाँ डिस्कस होंगी। स्क्रीन पर हमारे 3 टीम एजेंट्स के नंबर दिए हुए हैं, आसिम साहब, आमिर और सिद्दीक। ये हमारी टीम के वो एजेंट्स हैं जो आउटडोर रिसर्च वर्क में, रिसर्च एंड डेवलपमेंट वाले हमारे डिपार्टमेंट को देख रहे होते हैं। और आउटडोर जितनी भी वीडियोस वगैरह बनती हैं या साइट टूर्स, स्ट्रीट टूर्स और डिफरेंट प्रोजेक्ट्स का टूर करना, इसमें हमारी टीम पीपीएल को भी असिस्ट कर रहे होते हैं। तो मैंने सोचा कि इसके ऊपर एक शॉर्ट सा वीडियो मैसेज आप लोगों के लिए भी बना दूं कि हमारी ये टीम एजेंट्स आप लोगों को असिस्ट कर सकते हैं कि किसी भी पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के ऊपर अगर आप लोगों ने वीडियो बनवानी है, उस पर हम लोग आपको बताएंगे कि ये प्रोजेक्ट पर्टिकुलर कब शुरू हुआ, कितना काम आज हो चुका है, कितना रह गया है और कब ये लोग इसका पोजेशन देने जा रहे हैं, यानी प्रोग्रेस क्या बता रही है और बिल्डर्स की कमिटमेंट क्या थी, असल हकीकत क्या है और वहाँ ऑन साइट यानी परफॉर्मेंस क्या चल रही है, काम चल रहा है, रुका हुआ है, यानी वो बैरिया टाउन ने रुकवाया हुआ है या बिल्डर ने खुद अपनी नीयत की वजह से रोका हुआ है। जो भी इस तरह की चीजें होंगी इंशाल्लाह हम आपके साथ डिस्कस करते चले जाएंगे। वंस अगेन मैं आप लोगों को बताता चलूं कि बैरिया टाउन कराची में हम लोग काम करते हैं। पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स टीम पीपीएल सेल्स और मार्केटिंग कंपनी है। हम लोग बैरिया टाउन में मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स आप लोगों को बुक भी करवा चुके हैं, सेल भी करवा चुके हैं और बहुत सारे घरों में, अपार्टमेंट्स में, दुकानों में और जो शोरूम्स हैं उसमें हम आपको शिफ्ट भी करवा चुके हैं। अगर कोई भी सेल परचेज का मामला हो, रेंटल्स के मामला हो, पोजेशन लेना, हैंड ओवर करना, कोई ऐसी सर्विसेज हो, तो भी आप लोग हमारी टीम से रब्ता कर सकते हैं। स्क्रीन पर नंबर दे दिए गए हैं। थैंक यू सो मच।